الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وقال الله تعالى في موضع آخر أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أئذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج تبصرة وذكرى لكل عبد منيب ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد. نوجوانوں، عزیز بچوں، ہر قسم کی تعریف حمد و ثنا صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ہے. بے شمار درود و سلام ہو تمام انبیاء اور رسل پر، خصوصاً خاتم النبیین محمد ابن عبداللہ ابن المطلب پر، آپ کے صحابہ پر، تابعین پر، اہل بیت پر، تبع تابعین پر، ائمہ کرام پر، صلو صالحین پر، اور ان سارے مسلمانوں پر جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے احسان کے ساتھ پیروی کی. آج جمعہ کے اس موقع پر اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے چند نمونے آپ کے سامنے پیش کروں گا. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے کہنے اور عمل کرنے اور آپ کو سننے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسلمانوں کے لیے صرف اور صرف ایک ہی ذات کو نمونہ اور اسوہ بنایا ہے. اگر یہ کہا جائے کہ ہمارا آئیڈیل، ہماری زندگی گزارنے کا نمونہ صرف اور صرف اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے تو بیجا نہیں ہوگا. دنیا میں کوئی بھی شخص کسی کا آئیڈیل، کسی کا نمونہ نہیں بن سکتا ہے. کسی کی زندگی کو آپ اپنا آئیڈیل نہیں بنا سکتے ہیں، اپنا نمونہ نہیں بنا سکتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ ہر انسان کے اندر نبیوں کے بعد، چاہے وہ صحابہ کرام ہوں، اولیاء ہوں، ائمہ ہوں، سلف صالحین ہوں، بزرگان دین ہوں، جو بھی ہوں،
उनसे कोई ना कोई ख़ता, कोई ना कोई ग़लती सरज़द हो जाती है। ये बताने के लिए कि इस दुनिया में अम्बिया के अलावा कोई भी मासूम नहीं है, सबसे ग़लतियाँ होंगी और अल्लाह तबारक व तआला उनके तौबा के बाद या उनके नेक आमाल की वजह से उनकी ग़लतियों को माफ़ कर देगा। लेकिन अम्बिया ही एक ऐसी शख्सियत हैं, ऐसी ज़ात हैं, ऐसी हस्तियाँ हैं जिनसे ग़लतियों का सुदूर नहीं होता है, मासूम अनिल ख़ता होते हैं। एक मुसलमान का यकीदा है कि अम्बिया के सिवा दुनिया में कोई भी शख्स मासूम नहीं हो सकता है। शियों ने जो 12 इम्मा को मासूम अनिल ख़ता माना है, ये सरासर गुमराही है, अकीदे का इन्हराफ है। हमारा ईमान है कि सारे अम्बिया ला नुफर्रिकु बैन अहद मिनहुम, किसी भी नबी के दरमियान हम कोई तफरीक नहीं करते हैं। हाँ, अल्लाह ने किसी को उलुल अज़्म बताया है और कुछ आम पैगंबर हैं, और जनाब मुस्तफ़ा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातमुन नबीन हैं, सारे अम्बिया के सरदार हैं। ऐसा हमारा ईमान है और अहले सुन्नत वल जमात का अकीदा है। इसीलिए अगर हमें किसी को नमूना बनाना है, किसी को आइडियल बनाना है, किसी की ज़िंदगी के मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजारना है, किसी के सोने बैठने उठने खाने पीने रहने सहने को नमूना बनाना है, तो सिर्फ़ और सिर्फ एक ही हस्ती है, जनाब मुस्तफ़ा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान हों। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता, लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उसवतुन हसना, यकीनन तुम्हारे लिए अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में बेहतरीन नमूना है, उसवे हसना है। और क्यों ना हो, इसलिए कि अल्लाह तबारक व तआला ने अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरबियत की थी। आपको खातमुन नबीन बनाना था, इसलिए ज़माने जाहिलियत में भी अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शिर्क का सुदूर नऊज़ बिल्लाह नहीं हुआ। आप नेक थे, सवाले थे, सादिक कहा गया, आपको अमीन कहा गया। आपकी नबूवत की पहले की ज़िंदगी भी नहायत नेक ज़िंदगी थी, नबूवत के बाद की ज़िंदगी तो सारी दुनिया के लिए नमूना है, मुसलमानों के लिए भी, गैर मुस्लिमों के लिए भी नमूना है, और लोग उसे नमूना मानकर चलते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के हर गोशे का इहाता करना इस मुख्तसर से खुतबे में नामुमकिन है। और अगर मैं कहूँ कि कई खुतबे दे दिए जाएँ, कई किताबें लिख दी जाएँ, तो भी अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत का इहाता करना नामुमकिन है। लेकिन अल्लाह की मदद तौफीक से कुछ बातें मैं आपके सामने अर्ज़ करूँगा, जिसमें सबसे पहली चीज़ अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुराक है। खुराक, खाने पीने का मेयार, खाने पीने का अंदाज। क्योंकि आज हमारे मुआशरे में खुराक और खाने पीने का जो मेयार बन गया है, खाने पीने का जो स्टैंडर्ड बन गया है, खाने पीने के जो रिवायती तौर तरीक़े ईजाद किए गए हैं, जिस पर बड़ा फ़ख्र किया जाता है, जिस पर लोग जो मुबाहात करते हैं, एक दूसरे को चिढ़ाते हैं, ऐसे लोग भी जिन्हें अल्लाह ने वसअत नहीं दी है, वो लोग भी दूसरों को दिखावे के लिए, रियाकारी के लिए, शुआफ के लिए ऐसे ऐसे पकवान बनाते हैं। मेहमान आते हैं, कर्जा लिया जाता है, परेशान होते हैं, लेकिन पकवान अच्छे होने चाहिए। शादी ब्याह का मामला तो छोड़ दीजिए, शादी ब्याह का मामला छोड़ दीजिए। आम इंसान भी अपनी वसअत से ज़्यादा खर्च करता है, किस पर? खाने पीने पर। इंसान, और ख़ास तौर पर हमारे शहर हैदराबाद में, और ख़ास तौर पर मुस्लिम कम्युनिटी, पूरे हिंदुस्तान में मुस्लिम कम्युनिटी, उसकी दलील मैं लेता हूँ। दलील ये है कि आप मुस्लिम कम्युनिटी से गुजरिए, आपको बेशुमार होटल्स नज़र आएंगे, ढाबे नज़र आएंगे, और बंडियाँ नज़र आएंगी जिसमें मुख्तलिफ किस्म के खाने पीने का इंतज़ाम होगा। इसी के बरक्स आप किसी गैर मुस्लिम इलाके में जाइए, वहाँ पर आपको कोचिंग क्लासेस मिलेगी, स्कूल्स मिलेंगे, कॉलेजेस मिलेंगे, ट्यूशन सेंटर्स मिलेंगे,
बच्चों की तालीम का इंतजाम होगा। आप हैदराबाद के अलावा बंबई में जाइए, जो मुस्लिम इलाके हैं, मदनपुरा है, डोंगरी है, इन इलाकों का नाम लेकर मैं इसलिए कहता हूं कि यहां पर मुस्लिम पॉपुलेशन की मेजॉरिटी है। वहां पर बड़े बड़े होटल्स हैं, बड़े बड़े सीख कबाब की दुकानें हैं, बड़ी बड़ी मंडियां हैं, बड़ी बड़ी मंडियां लगी हुई हैं जिसमें बेहतरीन खाने पीने का इंतजाम है, और लोग अपने जेब को हल्का करके वहां पर खाने पीने के लिए जाते हैं। बच्चों की दूसरी जरूरियात जो होती है तालीम, खास तौर पर जिस उम्मत को सबसे पहला हुक्म दिया गया तालीम का, तालीम हमारे नजदीक हमारे लिस्ट में, चेक लिस्ट में सबसे आखिर में होती है। सबसे पहली चीज खाना है, रहना है, घूमना है, और जो है टूर्स करना है, सैर तफरी करना है, बेजा इसराफ करना है, आखिर में हमारे जो है चेकलिस्ट में बच्चों की तालीम और तरबियत का बजट होता है। हम जो बजट बनाते हैं, सबसे ज्यादा बजट हमारा खाने पर खर्च होता है। खाने पर मुरक्कन गजाएं खाते हैं फिर बीमार हो जाते हैं, उसके बाद डॉक्टरों की जो है फीस अदा करते हैं, पूरा बजट हमारा डावाडोल हो जाता है। इसलिए मैं खुराक को सबसे पहले अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुराक को नमूने के तौर पर आपके सामने पेश करना चाहता हूं। यह भी मैं वजाहत कर दूं कि अल्लाह ने जिसको वसात दी है उसके ताल्लुक से अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, कुल मन हरम जीनत अल्लाह अल्लती अखरज लिबादी वत्तय्यिबात मिन अर-रिज़्क। कह दीजिए कौन है वो जो अल्लाह की नाजिल करदा चीजों को हराम करार देता है। जो अल्लाह ने जीनत बनाई है, बेहतरीन लिबास है, बेहतरीन पहनावा है, अल्लाह ने आपको वसअत दी है तो आप पर हराम नहीं है। अगर कोई मौलवी, कोई शख्स, कोई आलिम कहता है कि हराम है, तो अल्लाह तबारक व तआला कहता है कुल मन हर्रमा, अल्लाह ने जो जीनतों को नाजिल किया उसको किसने हराम किया। और आगे फरमाया वत्तय्यिबात मिन अर-रिज़्क, और बेहतरीन रिस्क, बेहतरीन खाना आपके लिए जायज है, हलाल है, खाना चाहिए। इसलिए कि अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक सहाबी ने पूछा कि अल्लाह के रसूल, मेरी ख्वाहिश होती है कि मैं अच्छे कपड़े पहनूं, मेरा जूता अच्छा हो, मेरा लिबास अच्छा हो। तो अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्नल्लाह जमीलुन युहिब्बुल जमाल, अल्लाह खूबसूरत है, खूबसूरती को पसंद फरमाता है। तो वजाहत करना नहाय जरूरी है कि अल्लाह ने अगर आपको सेहत दी है तो हम अच्छा खाना खा सकते हैं, अच्छी जिंदगी गुजार सकते हैं, लग्जरी कार में सफर कर सकते हैं। लेकिन अगर अल्लाह ने आपको सेहत नहीं दी है, आपका रिस्क तंग है, तो आपको अपनी जिंदगी अपने रिस्क के मुताबिक गुजारनी चाहिए। दूसरों को दिखाने के लिए, दूसरों को चिढ़ाने के लिए, अपने बड़े भाई छोटे भाई की जिंदगी को नमूना बनाने के लिए, और खुसूसन बीवियों के कहने पर अपनी जिंदगी को तबाह करना, कर्जे लेना, जरूरत से ज्यादा खर्च करना, 25 तारीख को आपके पूरा बजट डावाडोल हो जाना, और लोगों से कर्जे लेना, लोगों के सामने हाथ फैलाना, अपनी मजबूरी का इजहार करना, चंदा करना, गरीबी और फक्र मोहताजी का इजहार करके लोगों से पैसा ऐंठना, ये किसी भी सूरत में जायज नहीं है। और साथ में ये भी वजाहत करता चलूं कि अल्लाह तबारक व तआला जिसे रिस्क देना चाहता है कसरत से देता है। अल्लाह किसी उसूल का पाबंद नहीं है कि वो सख्त नमाजी हो, ताजुद गुजार हो तो उसे खूब रिस्क दे दिया जाए, और जो बेनमाजी हो उस पर रिस्क तंग कर दिया जाए, ऐसा कोई उसूल नहीं है। कंपनी का उसूल होता है, आपका परफॉर्मेंस अच्छा है तो आपकी सैलरी इंक्रीज होती है, आप अच्छा काम करते हैं तो आपको बोनस और अलावात मिलते हैं, अलाउंस मिलते हैं। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला बेनियाज है, लैसा कमिस्ली शै, अल्लाह के जैसा कोई नहीं है। तो कोई भी दुनियावी उसूल को हम अल्लाह पर नाफिज करके हम ये मुतालबा नहीं कर सकते हैं कि अल्लाह मैं बड़ा नमाजी हूं, मैं बड़ा प्रेज गुजार हूं, मेरी सारी फैमिली नमाज पढ़ती है, और फिर अल्लाह तूने हमें मोहताज बना दिया है। क्यों?
इसलिए कि अल्लाह तबारक व तआला ने जो जिंदगी आपको दी है उसका शुक्र अदा करना ही नामुमकिन है। जो जिंदगी अल्लाह ने आपको दी है खाने पीने के लिए रहने के लिए, उसमें से सिर्फ एक चीज आप ले लीजिए, एक चीज जो आप सांस लेते हैं, सांस लेते हैं आप, इसकी कीमत अगर अदा करने जाएं तो आपकी सैलरी जीरो नहीं बल्कि माइनस में जाएगी। अल्लाह से मुतालबा करेंगे, अल्लाह मैं बड़ा ताजुगुजार हूं, मेरे रिस्क में बरकत अदा फरमा दे, मैं बड़ा फकीर मोहताज हूं, और शिकायत और कंप्लेन के अंदाज में अल्लाह से कहें आपको इसका हक नहीं है, क्योंकि आप अपनी जिंदगी के एक सांस का हक अदा नहीं कर सकते हैं। तो मैं जिक्र कर रहा था अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सादा खुराक के बारे में, और आपके खास खादिम हजरत अनस इब्ने मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यहाँ कभी गोश्त और रोटी का खाना सुबह शाम मौजूद नहीं रहा। सुबह में है तो शाम में नहीं है, शाम में है तो सुबह में नहीं है, आज है तो कल नहीं है। अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खादिम खास हजरत अनस इब्ने मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं, कहते हैं हाँ अगर कोई मेहमान होता तो अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेहमान के लिए सुबह और शाम गोश्त और रोटी का इंतजाम कर दिया करते थे। इसी तरह मालिक इब्ने दिनार की एक रवायत है, वो कहते हैं कि अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गोश्त और रोटी वाला खाना कभी पेट भर सैर होकर नहीं खाया। आज हम होटल में बैठते हैं, घर में बैठते हैं तो आधा खाना खाते आधा छोड़ देते हैं, कभी पेट भर अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं खाया। आज हम खाना खाते हैं तो उस खाने को हजम करने के लिए पेप्सी पीते हैं, कोका कोला पीते हैं, और मुख्तलिफ किस्म की हजम करने वाली चीजों का इस्तेमाल करते हैं। हालांकि अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि मोमिन दो हिस्सा खाता है, अब उसके पेट का चार हिस्सा होता है, दो हिस्सा खाता है, एक हिस्सा पानी के लिए और एक हिस्सा सांस लेने के लिए खाली रखता है। आज हमारा हाल यह है कि हम इतना खा लेते हैं कि उसको हजम करने के लिए हमें सैर तफरी की जरूरत पड़ती है, वॉकिंग करना पड़ता है, पेप्सी पीते हैं, कोका कोला पीते हैं, और फिर बाज लोग पान खाते हैं और खाने को हजम करने के लिए मुख्तलिफ किस्म की गिजाओं का एहतमाम करते हैं। फिर उसके बाद क्या होता है, बदहजमी होती है, बीमार होते हैं, डॉक्टरों की विजिट शुरू हो जाती है। तो बेहतरीन नमूना अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जब मेहमान आते तभी अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पेट भर खाना नसीब होता था। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं, आले मोहम्मद यानी अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपकी बीवियों ने लगातार दो दिन जौ की रोटी सैर होकर नहीं खाई। दो दिन लगातार, यानी मालूम हुआ कि सुबह में है तो शाम में नहीं है, शाम में है तो सुबह में नहीं है, आज है तो कल नहीं है, कल है तो परसों नहीं है, मुसलसल अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो वक्त की जौ की रोटी सैर होकर नहीं खाई। इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके अहले खाना मुसलसल कई रात भूखे सोया करते थे, आपका गुजारा सिर्फ खजूर और पानी पर हुआ करता था, खजूर और पानी का इस्तेमाल करते थे। हालांकि अगर अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहते और दुआ करते, अल्लाह तबारक व तआला उनके लिए मन्नो सलवा नाजिल कर देता, बेहतरीन खाना नाजिल कर देता, लेकिन उम्मत मुस्लिमा को नमूना बताना मकसूद था। इसीलिए अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी सारे लोगों के लिए नमूना है जो फकीर है। अगर अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़ी लग्जरी जिंदगी गुजारते, बड़ी ऐश इशरत की जिंदगी गुजारते तो फकीरों के लिए, गरीबों के लिए, तंगदस्तों के लिए नमूना नहीं होते, भूखे लोगों के लिए नमूना नहीं होते। अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी सारे लोगों के लिए नमूना है।
हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फजर की नमाज के बाद जब कभी घर पर तशरीफ़ लाते और पूछते क्या खाने का कोई इंतज़ाम है, नाश्ते का कोई इंतज़ाम है, कुछ है, और बसा औक़ात ऐसा होता था कि घर पर कुछ नहीं होता, तो अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे कि आज मैं रोज़ा रख लेता हूँ, रोज़े की नियत कर लेता हूँ। यहाँ पर यह मसले की वजाहत कर दूँ मैं, नफली रोज़े के लिए रात में नियत करना ज़रूरी नहीं है। नफली रोज़ा यानी अगर आप सुबह सवेरे उठें, पीर का दिन है और आपको नहीं मालूम था कि आज पीर का दिन है, फजर की नमाज आपने पढ़ ली, फजर से पहले आपने पानी पी लिया था या नहीं भी पिया था, फजर की नमाज में आप आए और आपने कैलेंडर देखा कि आज मंडे है, पीर का दिन है, चलो मैं रोज़ा रख लेता हूँ, तो ये आपके लिए जायज़ है, लेकिन रमज़ान के रोज़ों के लिए नहीं है, कज़ा रोज़ों के लिए नहीं है, नज़र के रोज़ों के लिए नहीं है, जो फ़र्ज़ रोज़े हैं आप पर। नफल रोज़ा आप सुबह भी उसकी नियत कर सकते हैं। इसी तरह अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चहेती बीवी आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती है कि अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात हुई और मेरे ताक में, ताक कहते हैं जैसे ये ताक घर में पुराने ज़माने में ताक बना होता था, आजकल अलमारी या कबाट वगैरह बना लेते हैं, ताक इसे कहते हैं, ये निशानी है, इसे ताक कहा जाता है। आयशा कहती हैं कि मेरे ताक में कोई ऐसी चीज़ नहीं थी जिसे कोई ज़िंदा इंसान खा सके, कुछ भी नहीं था, हाँ थोड़े से जौ रखे हुए थे, थोड़े से जौ मैं वही खाती रही। काफ़ी अरसा गुजर गया, अल्लाह तबारक व तआला उस जौ में बरकत दिया करता था, बरकत देता था, लेकिन एक मरतबा मैंने उसे नाप लिया कि देखूँ कितना जौ बाकी है, और उसके बाद उसमें जो है बरकत ख़त्म होगी धीरे धीरे और जौ ख़त्म होगी। इसे मालूम होता है कि अल्लाह के रास्ते में देने के वक्त हिसाब नहीं करना चाहिए, हिसाब कि हर जुमा में मैं 100 रुपया दूंगा, हर जुमा में मैं 100 रुपया दूंगा और महीने का 400 रुपया मैं मस्जिद में दूंगा, ये इस तरह का अंदाज़ा लगा, इस तरह का अपना बजट बनाना अल्लाह के रास्ते में खर्च करने के लिए दुरुस्त नहीं है। अल्लाह ने जो दिया आप उसे खर्च कीजिए, हिसाब मत कीजिए, जेब में हाथ डालें आप 500 नजर आया डाल दीजिए, 10 नजर आया, 20 नजर आया डाल दीजिए, गिनिए मत, गिनने से अल्लाह तबारक व तआला भी आपको गिन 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 कर देगा। और अल्लाह के यहां अल्लाह के खजाने में कोई कमी नहीं है, लेकिन जब गिन कर देगा तो आपको गिनी चुनी चीजें मिलेंगी। तो आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने उसे नाप लिया और नापने की वजह से उसकी बरकत खत्म हो गई। इसी तरह अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुराक के बारे में बहुत सारी रिवायतें सीरत की किताबों में मौजूद हैं। एक मकाम पर हज़रत अनस इब्न मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि मुझे अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि मुझे यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह के रास्ते में इस कदर तकलीफ़ दी गई जैसा किसी दूसरे को तकलीफ़ नहीं दी गई, मुझे अल्लाह के रास्ते में इस कदर डराया गया, खौफ ज़दा किया गया जैसा किसी दूसरे को खौफ ज़दा नहीं किया गया, मुझ पर लगातार 3-3 दिन और रात ऐसे गुजरते गए कि मेरे और बिलाल हबशी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पास खाने की कोई चीज़ नहीं रहती थी, भूखे रहते थे, खाने की कोई चीज़ ना तो मेरे पास थी ना तो हज़रत बिलाल के पास थी। एक बड़ी तवील हदीस आती अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ग़ज़वे खंदक के मौके पर, जब अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ग़ज़वे खंदक पर बाहर निकले और आप बहुत सख्त भूख के शिकार थे, बहुत सख्त भूख लगी हुई थी, अपने पेट पर पत्थर बांधे हुए थे ताकि उससे भूख का एहसास कम हो, घर से बाहर निकले और बाहर निकलने के बाद हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मुलाकात हुई। हज़रत जाबिर ने जब देखा कि अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत ज़्यादा भूख से परेशान हाल हैं, अपने घर गए, उनका एक नौकर जो खाना बनाने वाला जिसका नाम अबू शुएब था, बड़ा बेहतरीन गोश्त बनाया करता था, अबू शुएब
से हजरत जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु तआला ने फरमाया कि क्या करो, मैं देख रहा हूँ कि कुछ सहाबा गज़वे खंदक के मौके पर खंदक खोद रहे हैं, सख्त भूख के शिकार हैं, चार पांच लोगों का खाना बना लो, चार पांच लोगों का। घर पर गए, अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुलाया, क्योंकि सोचा कि जब अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आएंगे तो तना नहीं आएंगे, आपके साथ बिलाल हो सकते हैं, अबू बकर हो सकते हैं, उमर हो सकते हैं, कुछ सहाबा तो हो सकते हैं। गुलाम ने खाना तैयार किया, अबू शुएब अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आए, अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को साथियों को लेकर दावत में आए और सारे लोगों ने वो खाना खाया। यहाँ पर उन लोगों के लिए जो खूब खाना खाते हैं, गोश्त खाते हैं, उनकी ज़िंदगी के लिए नमूना है कि अगर अल्लाह ने आपको गोश्त मुहैया किया है, खूब पेट भर कर खा सकते हैं, अपने साथियों को खिला सकते हैं, लेकिन अपनी वसअत के मुताबिक, अपनी जायज़ रोज़ी के मुताबिक। इस हदीस में, जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की हदीस में ये नमूना भी मिलता है कि अल्लाह ने अगर आपको दिया है, किसी दावत में आप गए और आपको पेट भर खाना नसीब हुआ तो आप खुशी से खा सकते हैं, उसमें कोई हर्ज नहीं है, खुशी से खा सकते हैं। लेकिन उस हदीस को सामने रखते हुए कि मोमिन पेट के दो हिस्से में खाना खाता है, एक हिस्सा पानी के लिए रखता है और एक हिस्सा जो है अल्लाह की याद के लिए, सांस के लिए रखता है। बहुत सारी रिवायतें अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुराक के ताल्लुक से हैं, इस मुख्तसर से खुतबे में बयान करना नामुमकिन है। आप तमाम लोगों के पास अल्हम्दुलिल्लाह मोबाइल है, सबके पास इंटरनेट है, घरों में जो है वाईफाई है। थोड़ा सा सर्च करके देखिए कि अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खाने का अंदाज क्या था। पढ़िए, जरूरी नहीं कि उलमा आपके घर पर आए, मिंबर पर आए और जो है प्रोग्राम बनाएं और आपको बताएं। बड़ी आसानी से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी खुराक का खाका चार्ट और मेनू बना सकते हैं। फिर जरा अपनी जिंदगी को उस पर कंपेयर कीजिए कि ये वो जात है जिस पर हम ईमान रखते हैं, वो ये वो जात है जो सबसे पहले जन्नत में जाएगी, और हम हैं जो सुबह शाम झूठ बोलते हैं, वादा खिलाफी करते हैं, नमाज तर्क करते हैं, गुनाहों में लतपत हैं। कंपेयर करने के बाद आपको इस बात का एहसास होगा कि अल्लाह की रहमत अगर आई तभी हम कामयाब हो सकते हैं, वरना नाकामी हमारा मुकद्दर हो चुकी है। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हमें अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस उसवे पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ने तौफीक दी तो ये मुसलसल इंशाअल्लाह अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसवा, अभी खुराक के बारे में, उसके बाद आपके लिबास के बारे में, आपकी सवारी के बारे में मुसलसल जो है खुतबे होते रहेंगे। اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم।